गरीब घर का बालक था, कुछ इच्छा थी बड़ा करने की। एक प्यारा उसका जोंडियर था, उसे मॉडिफाई करने की। उन सब का तूने भूत उतारा, जिसने फंसाए तुझसे सिंह टोचन दुनिया में होया करे, पर तू कहलाया गरीब घर का बालक था, कुछ इच्छा थी बड़ा करने की। एक प्यारा उसका जोंडियर था, उसे मॉडिफाई करने की। उन सब का तूने भूत उतारा, जिसने फंसाए तुझसे सिंह टोचन दुनिया में होया करे, पर तू कहलाया